माशाल्लाह से इलाके में जो ना आए हुए हैं ऊँटों के ही देख सकते हैं आप। अच्छा देख सकते हैं जी माशाल्लाह से जी। अब्दुल वहीद भाई ऊँटों में आ गए आपके लिए जी। देख सकते हैं आप माशाल्लाह से। सर ये लाट दिखा रहे हैं आपको रहमान गोट फार्म के प्लेटफॉर्म से ऊँटों की, ठीक है ना जी। इसमें डाचियाँ भी हैं, बच्चों वाली भी हैं, ठीक है ना जी। कुर्बानी के ऊँट भी हैं, उन्हीं में से जो ना आपको ये आज एक, ठीक है ना, एक हमारे दोस्त हैं न्यूयॉर्क से, तो उनकी फरमाइश पे जो ना हम निकले हैं आज ऊँटों की तलाश में, ठीक है ना जी। तो इसीलिए जी देख सकते हैं आप माशाल्लाह से ये आज हम ऊँटों के इलाके का विज़िट कर रहे हैं, ठीक है ना सर। जो शौकीन हजरात हैं तो काइंडली हमारे पेज को और हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है ना सर। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा जी। माशाल्लाह से आज हम ऊँटों के इलाके का विज़िट कर रहे हैं, ठीक है ना सर। माशाल्लाह से देख सकते हैं आप ये बच्चों वाली जो है जा रही है इसके साथ जो है ना, देख सकते हैं जी। ये माशाल्लाह से देख सकते हैं जी। ये अब्दुल वहीद भाई ये देखें इस वाले को माशाल्लाह से ये सॉर्ट आउट करवाया है उस पूरी लाट में से, वैसे तो बड़ी लाट है। ये देखें माशाल्लाह से देखें जी अब्दुल वहीद भाई धंधे के में ला रहे हैं। अच्छा माशाल्लाह से ये 2 दांत हो रहा है अभी ना जी माशाल्लाह से। ये उतरवा के भी दिखा रहे हैं आपको, हेल्दी है माशाल्लाह से, ठीक है जी अब्दुल वहीद भाई। यार जी तड़े होना है चाचा, क्या मांग दी चाचा? ये 4 लाख अब्दुल वहीद भाई जो इसके मांग रहे। टोरा यार टोरा जरा दिखा ला कितना वजन हो से जिंदा वजन चाचा। देखें ये माशाल्लाह जी हेल्दी गोल के अंदर बड़ा, ठीक है ना जी माशाल्लाह से। माशाल्लाह से दांतों में अभी दो रहा है, सेहतमंद, देख सकते हैं सर। डबल हड्डी चौड़ी छाती जी, खूबसूरत माशाल्लाह से। ये तो नहलाया हुआ नहीं है अभी, तो जा रहे हैं ना जैसे से बड़ी हाइट का जी माशाल्लाह से जी, खूबसूरत देख सकते हैं आप। ये गोल देख रहे हैं आप लोग, तो काम कर रहे हैं, बात कर रहे हैं ना जी माशाल्लाह से। ठीक है अब्दुल वीर भाई ये माशाल्लाह से था, शॉर्ट आउट किया था। 4 लाख जो है ना 2 लाख इसके हमने बोल दिए माशाल्लाह से। और भी आप साथी देखे जी आज ऊँटों की जो है ना आपको दिखा रहे हैं। काइंडली सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ठीक है ना सर। हमारे चैनल को बहुत कम आपको पता रिक्वेस्ट करते हैं, ठीक है ना जी माशाल्लाह से जी। ठीक है ना सर माशाल्लाह से खूबसूरत हमने आपको लाट दिखाई है जी। आज ऊँटों के जो ना विज़िट ऊँटों के इलाके में हम आए हुए हैं। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अब्दुल वहीद भाई एक ये है माशाल्लाह से है ना, ये 11 से 12 मन जिंदा वज़न का है, ठीक है जी। धंधे की मैं चाचा चाहे हैं ये दांतों में जो है ना माशाल्लाह से 4 दांत है जी, ठीक है ना जी। एक ये है, दूसरा जो है ना ये है, ठीक है ना। ये भी 4 दांत है, लेकिन ये वज़न में जो है ना तकरीबन 10 मन है जी ज़िंदा वज़न का, ठीक है ना जी। ये 2 हैं, ये देखें जी, ठीक है जी। देख रहे हैं आप माशाल्लाह ये चीज़ है खूबसूरत माशाल्लाह। मस्सी में नौजवान गोल के अंदर, ठीक है जी। ये देखें करीब से जी मस्सी कर रहे फुल जी, खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह, ठीक है जी माशाल्लाह से। ये 2 हैं, अभी और भी आगे जा रहे हैं। ये देखते हैं क्या उनसे जो ना बात करते हैं माशाल्लाह से जी। एक ये है खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह से जी, देख सकते हैं जी। अभी और भी
दिखाते हैं आपको। खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह से। बाकी देखते हैं, अल्लाह खैर करे कहाँ पे बात बनती है जी।